नमस्कार दोस्तों मैं हितेश भगत। दोस्तों मैं आज आप लोगों को एक एक्सरसाइज बताने वाला हूँ। क्या आप लोगों के हृदय में कोई समस्या है जिससे आपको श्वास लेने में तकलीफ होती है या श्वास संबंधी कोई भी समस्या है? मैं आपको आज 2 एक्सरसाइज बताऊंगा जिन एक्सरसाइजों के माध्यम से आप अपने श्वास में सुधार ला सकते हैं। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए और इस एक्सरसाइज को आप अपने घर पे प्रैक्टिस कीजिए। सबसे पहले आपको इस स्थिति में आना है, दोनों हाथों को सामने लाना है और श्वास भरते हुए पीछे लेकर जाना है इस प्रकार से, और पूरा श्वास भरना है, फिर श्वास छोड़ते हुए नीचे आना है। इस रोटेशन को आप लगभग 10 बार करें। तत्पश्चात दूसरी एक्सरसाइज, दोनों हाथों को सामने लाना है और श्वास भरते हुए पीछे जाना है और श्वास छोड़ते हुए सामने आना है। इससे आपका जो चेस्ट है वो बहुत ज्यादा खुलेगा और आपकी हृदय संबंधी समस्या है वो दूर हो जाएंगी। नमस्कार दोस्तों।